والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، قال الله سبحانه في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. آغاز کیا ہے اس کبھی تمہیں کرنا ہے کلام قرار دیا ہے نیکی کا معیار یہ نہیں ہے کہ تم منہ سے مشرق کی طرف کرتے ہو یا مغرب کی طرف کرتے ہو، بلکہ نیکی کا معیار وہ ہے جو اس کے بعد بیان ہوگا. تو اصل معیار یہ نہیں ہے نیکی کا، یعنی اس کو سب کچھ سمجھ لینا یہ ضرورت نہیں ہے. مگر آئینی طور کے اوپر ان مظاہر کی اہمیت بہت بڑی ہے. وہ جس کے لحاظ سے کہا گیا کہ کچھ نہیں ہے، وہ آخرت کا معاملہ، یعنی ہم آخرت کی نجات کا تعلق سمجھائے باتوں سے صرف نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے ان چیزوں کی ضرورت ہے جن کا بیان ان کے بعد ہوگا. ان چیزوں میں بھی ظاہری شکل نہیں، بلکہ اصل حقیقت جس کا جاننے والا پروردگار عالم میں. مگر آئین دنیا کے لحاظ سے کوئی جماعتی نظام کی تشکیل کے لیے یہ ظاہری مظاہر ہی ہیں جن کو معیار قرار دیا جا سکتا ہے. اصلی ایمان دل کے متعلق تھی. قرآن مجید میں قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. یہ صحرا ارارات تاکہ ہیں کہ ہم ایمان لائے رہیے گئے. میں کہو کہ تم ایمان لائے ہو، یہ کہو کہ ہم اسلام لائے. ایمان تو ابھی تمہارے دلوں میں داخل ہی نہیں ہوا. اس کے معنی ہے کہ اسلام ظاہر سے وابستہ ہے اور ایمان دل سے متعلق ہے، اور دل کا مشاہدہ دنیا والے کر نہیں سکتے، اس کا مشاہدہ اللہ ہی جو عالم غیب ہے وہ کرتا ہے. اس لیے نجات کو اس نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے، آخرت کے نتائج کو اس نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے، لیکن تمہاری نگاہ محدود ہے. تم تو بس یہ ظاہری باتیں دیکھ سکتے ہو، لہذا تمہارے واسطے معیار وہ قلبی حقیقت طرح نہیں دی جا سکتی. اگر اس حقیقت پر انحصار رکھا جاتا تو ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا گلا پاٹ رہا یہ کہتے ہیں کہ یہ سب نمائشی ہے، اس میں حقیقت کچھ نہیں. آپ کہتے بھائی نماز پڑھتا ہے، ادھر نماز ہے تو کیا ہے، اس میں حقیقت تو ہے. روزہ رکھتا ہے، ارے یہ سب نمائشی باتیں. حج کرتا ہے، ارے حج سے کیا ہوتا ہے. بہت دو جب آپ پیش کرتے ہیں لسانی سجدہ ہے، پریشانی کے اوپر کرتا ہے، یہ کچھ نہیں ہے، یہ تو
मस्त इबादत का नतीजा है। और तो खिलकत को जब आप जहाँ दिया नहीं जा सकता, زبان سے متعلق ہو جائے کہ لا الہ الا اللہ کہنا قرار دیا جا سکتا ہے نبی محمد کے قیام کے لیے، اور اسی لیے پہلا پیغام پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دیا وہ کیا کہا تھا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، مجھے معلوم ہے کہ جو اصلی حقیقت ہے وہ کون سے وابستہ نہیں ہے، یعنی زبان پر الفاظ کے آنے سے وابستہ نہیں ہے، وہ اس حقیقت کے ماننے سے وابستہ، مگر ماننا صرف دل سے متعلق نہیں ہے، اس لیے یہ نہیں کہا جا سکتا جا رہا ہے ابھی کہ وہ دل سے مانو، ابھی تو یہ کہا جا رہا ہے کہ کہو، جب کہیں گے تو کبھی دل سے ماننے میں لے دیں گے، اور کچھ بس کہتے ہی رہیں گے نہیں مانیں گے، وہ پھر نتیجے کی بات ہے، نتیجہ وابستہ ہے اس دل سے ماننے سے، اور احکام اسلام جاری ہیں اس کہنے سے، اور اس ظاہر میں کہتا ہوں پیغمبر وسلم کتنی اذیتوں کا سامنا کرنا پڑا، اس کو میں تازہ سمیٹ کر مجمل ایک جملے میں یاد رکھے، مگر نفاق کے کے لیے تو تمہیں کیا حق ہے کہ تم دلوں سے بحث کرو، تم کو تو بس ظاہر پر احکام مرتب کرنا چاہیے، ہاں اسے کبھی ماشاء اللہ اتنی کثرت تو ملی تھی، ہو چکی ہے بس میرے بہن کی گرمی ہے ان کے کام کا دھیان مطلب ہو گئے، کچھ کچھ تم چالو لا کے مسئلے آگے ایسا ہے،
سے ذکر آ گیا ہے بول لا الہ الا اللہ کہو کہ لا الہ الا اللہ. لوگ کچھ اجزا سے متعلق سوال کرتے ہیں متعلق مسکرین نے کہاں کیا ہے. میں کہتا ہوں کہ اگر اتنا ہی کلمہ کو یہ جتنا رسول نے سکھایا تھا تو عمر بھر میں لا الہ الا اللہ کہتے رہیں گے. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل 13 برس چوراہ عام پر مجموعوں میں محفلوں میں جلسہ میں جو کچھ کہا وہ تو یہ ہے یقولوا لا الہ الا اللہ. یہ کہو کہ لا الہ الا اللہ آپ کے کہنے سے جو سب کی جو سے ہم لایا اس نے آج بتا لا الہ الا اللہ. ہمیشہ یہی کلمہ پڑھتے رہیے لا الہ الا اللہ. لیکن مثل ایک مقولہ ہے جو اب تو فارسی عام سمجھ لگ رہی ہے اس کو اپنے ضرب المثل کی حیثیت اچھے سے فارسی ڈھونڈے کہ آپ نہ تابعِ نقط نہ سمجھ. تو اگر تابعِ نقط بن گئے کہتے عمر بھر بس لا الہ الا اللہ کہتے رہیے جو دل میں بڑھائیے گا وہ مجھے دے دوں. لیکن اگر سمجھداری سے کام لیجیے تو انہوں نے کہا لا الہ الا اللہ کہو. آپ نے جب ان کے کہنے سے لا الہ الا اللہ کہا تو ان کو رسول مانا. لہذا ان کے کہنے سے تو لا الہ الا اللہ کہا اور کہنے مکمل ہوئے. اور میں کہتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ تو خالق نے نہیں کہا کہ دین مکمل ہو گیا اور محمد رسول اللہ کو نہیں کہا کہ دین مکمل ہو گیا. اور جب یہ ہوا تو خالق نے کہا اللہم اکملت لکم دینکم رسول اللہ. پھر انا لا تصلاح پھر بنے جا رہا تو بولے تو اب جو ہے یہ سب جا رہے یہ
कर ला इलाहा इल्लल्लाह कहा और बात का भी नहीं माना तो मुशरिक न रहा मगर मुस्लिम नहीं हुए। और आपको मालूम है मुझे यहाँ से मिसाल नहीं पेश कर सकती मगर आपके पास क्षमता है ऐसी जमात है जिसे ला इलाहा इल्लल्लाह करने में उजुर नहीं आर्या समाज बुत परस्ती के मुखालिफ है मूर्ति पूजा को गलत समझती है उसके मानी में है कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहने में कोई उजुर नहीं है। तो जहां तक सिर्फ इबादत का ताल्लुक है माबूद किसी दूसरे को नहीं मानते तो ला इलाहा इल्लल्लाह कहते तो मुशरिक न रहा मगर काफिर है। अगर ला इलाहा इल्लल्लाह तो तब तशद्दुद नहीं होता तो मुशरिक होता अब ला इलाहा इल्लल्लाह का तशद्दुद हो गया तो मुशरिक न रहा काफिर रहा। अब वो भी मैंने अपनी लताइन लगाई कि सिर्फ इबादत नहीं रहा दूसरी है चीजों से चक्की दिया है कि वहां भी सिर्फ आगे के तबूर है उसकी वजह से सिर्फ से लेबाद है यानी कदीम गुजरात अल्लाह के साथ दो और मानते हैं एक खुदा एक रूह और एक मादा ये हर एक दूसरे से बेनियाज है रूह भी मखलूक नहीं है मादा भी मखलूक नहीं है चलिए तीनों को बोला पदाम मानती है उनके यहां रूप है लेकिन वो शुरू से लेते पास है सुख मिल अमल जिससे उन मानों में होता है कि परस्ती के मासूम उसी वजह के बाद लोग बहस करते हैं जैसे आप वो तो वो मुशरिक क्यों कर तो मुशरिक में कहीं मगर ताकत तो नहीं क्योंकि मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं मानते तो जब ला इलाहा इल्लल्लाह कहा तो मुशरिक न रहा काफिर रहा और जब मोहम्मद रसूलुल्लाह कहा तो अब मुस्लिम हो गया लेकिन देखना है कि इनके हर पैगाम पर ईमान लाता है या नहीं और जब उन्होंने कहा मंजुन तो माला तो अब तीसरे गुर को न माना तो उतना मुस्लिम रहा जहां तक के मोहम्मद रसूलुल्लाह का ताल्लुक था लेकिन अब आज से पैगाम दुर गया उसकी बिना पर वो मां गुलाल नबी पर मुकम्मल ईमान हासिल नहीं हुआ तो वो है तीसरा करो करार पा गया जो अरकान इस्लाम जिस पर जारी है लेकिन नजात आखिरत की खबर अल्लाह तो है हम भी जो मैार बताए गए हैं उसके लिहाज से नजात आखिरत को हम वाबस्ता समझते हैं कुल मानती राजा नदी को मान नहीं करते तो ये अगर आते तक जाहिर की अहमियत तो बहुत है और ये जो मैं कह रहा हूं कि तीसरे दिल को मान रहा है तो अब मोमिन में दाखिल हो गया ये भी मैं कहता हूं कि जाहिर ही रखते वरना जब ईमान का ताल्लुक दिल से है
तो ये भी कौन जमाने थे कि जो अली बिन वली अल्लाह कह रहा है वो वाकई मोमिन नहीं है। यानी आप तो सब करते हैं कि दुनिया में दूसरे ही गरोहों में मुनाफिकीन हैं, खुद अपनी जमात में नहीं हो सकते। ये तो अल्लाह जाने को जिस किसका जबान से प्यार है, किसका दिल से प्यार। आपने मुनाफिक को भी गोया तोड़ता समझ लिया है। मुनाफिक हर फिरते में मौजूद हो सकती, हर गरोह में मौजूद हो सकते हैं, और न जाते आखिरत का तारीफ उसी एक गरोह से है। और याद रखे कि वही गरोह है चार फिर वाराना नामों के लिहाज से उसका कोई नाम न हो, लेकिन रसूल ने जो चहत्तर बताए हैं उनमें वो नजात जाता वही है जो हर नाम से आ सकता है कानून। और वो जो 72 जमाते हैं उनको कहा कि नहीं है, तो वो भी हर नाम से 72 जमाते हो सकती हैं, तो नामों से हकीकत वाबस्ता नहीं है, मगर नामों से जाहिर जरूर वाबस्ता है, जाहिरी आईन ज्यादा वाबस्ता है। और मैंने कहा कि इस जाहिर को अहमियत देने से पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी अजियतें बर्दाश्त करना पड़ी। जो 13 बरस यानी मक्का मुअज्जमा की जिंदगी में तो हर वक्त का साथ तकरीबन मुशरिकीन का था, इसलिए उनसे अजियतें, जब घर से बाहर निकलते थे तो जिसमें मुबारक पर पत्थर मारे जाते थे, उन अजियतों से तो जजीरे के तौर पर सिर्फ अपना घर महसूस था कि वह घर के अंदर हाथों बहुत जीते होंगी, मगर वो साल के हद नहीं है। वो जब कोई मेडिकल जंग होगा तब होगी, लेकिन अब हर वक्त जो अजियते हैं वो उसी आईनी में जाहिर के इस्तेमाल की बदौलत है। अब जिनको पेश जो मजमा है वो मुशरिकीन का नहीं है, बिहमदिल्ला मुस्लिमीन का है, और मुस्लिम भी बड़े मुअज्जज सबके के मुसलमान, क्योंकि उस वक्त का है मुसलमान वो आम मुसलमान जो है ना, वो तो बड़े ऊंचे किसी और रस्मी तौर पर मुसलमान है। आप महाजन वो सब उनके हाथों हुई, जो अशद अल्लाह और मोहम्मद अशद अल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह से कहने वाले हैं, और इसलिए तमाम हुकूक इस्लामी को पाए हुए हैं। अब अजियतें उनके हाथ में, कोई कहे भला उनके हाथ में और अजियतें, मैं कहता हूं अब कुरान को क्या कीजिएगा। हुजूर तरह तरह की अजियतें, वो नाजिम अखलाक जिसने कहा कि मेरा मकसद और मेरा सब तकमील नकारी में अखलाक है, अब उसको माहौल अखलाक
ماحول ہی عدلت میں ہے کہ اس کے نتیجے میں جو کچھ باتیں ہیں اور کوئی روایت میں پیش کروں گا کہ آپ میری پروپرٹی کے لیے سب قرآن کی آیت میں کیا کیا ثابت ہے رسول کو ہم ایسے ناطق نفوس کو خود ہی میں آئے اخلاق میں کوئی لیکن پھر بھی کتنی اذیت ہو اگر یہ ثابت ہے ہم تو کہوں کہ بنا مکان کے اندر ہے اور مہذب اس طبقے کے مہذب مسلمان دیوار کے پیچھے سے آ کے نام لینے سے پکار رہے ہیں جی اب ادھر سے جہاں آئے ہیں ادھر دروازہ نہیں ہے دیوار ہی ہے تو دروازے پر آنا تو عرصے تک بہت مشکلات گزار بات ہوئی تو دروازے پر آنے کی زحمت کون گوارا کرے لہذا آپ پاس سے جلد دیوار سے پکار رہے ہیں نام لے کر اور وہ بھی صرف نام لے کر اب رسول کا موقف کتنا نازک ہے اور کتنا صبر آزما ہے ہم وہاں تو گانٹ دیں کیا بدتمیز آدمی ہوں یہ خود ان سے نئے آئے اخلاق کے خلاف ہے انہیں یہی اسی حال پر چھوڑ دیں کہ ان کے معظمی اخلاق ہونے کے خلاف ہے لہذا خالق نے ان کو اس کا حل اپنی طرف سے نکالا تو جو تو اپنی طرف سے خاموش رہیں تاکہ ان کا معیار اخلاق بہتر آ جائے اور میں اپنی طرف سے مانا کر دوں تاکہ ان کا جو مقصد تعلیمی اخلاق ہے وہ پورا ہو تو اب اس میں دو دوس کے ایک تو نام لے لے کر پکا لے کہ الحمد للہ مسلمان ہو گئے اذان اگر دیں تو کہیں گے سب محمد رسول اللہ مگر اس وقت رسول اللہ کہتے ہیں میں ان کی زبان بھی تیار ہوتی ہوں جسے نام لے لے کر آج خالق اس کو روکتا ہے کہ داخل کر دی دعا رسول میں بے نکل سب آئے دعوت الماوا دیکھو ہمارے رسول کو اس طرح نہ پکارا کرو جس طرح آپس میں ایک دوسرے کو پکار دیتے اب رسول کہتے ہیں کہ مجھے اس طرح نہ پکارا کرو یہ آپ کے بدن لیے اپنے آپ کے خلاف بات کی جس نے رسول بنایا وہ کہہ رہا ہے کہ دیکھو ہمارے رسول کو آپ جنا قیامت تک کے مسلمان اپنے سے سب سے سہولت میں نہیں رہے تو کیا کیے تھے کہ اب اگر کوئی مسلمان یہ تصور کرے یا کوئی جماعت یہ کرے تو جناب یہ رسول کے لیے امتیازی کوئی برتاؤ کرنا یہ تو معیار توحید کے خلاف ہے جیسے سب کے ساتھ برتاؤ ویسے رسول کے ساتھ میں کہتا ہوں آپ کو کہتے ہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ جیسے سب کے ساتھ برتا ہو ویسے رسول پر مگر جس کی توحید کی آپ علم وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نہ کرو جیسا دوسروں کے ساتھ کرتے اب آپ شرک سے زیادہ نفرت کرتے ہیں یا لو اس نے شرک کو دل میں عظیم میں عظیم کہا ہے تو معیار توحید شرک کو بھول جاتا جانتا وہ کہہ رہا ہے ہمارے رسول کو اس طرح نہیں پکارا کرے دوسرا سے کہا ہے کہ اس طرح سے نہ پکارا کرو تو اس نے بھی کبھی اس طرح نہیں پکارا جس طرح دوسروں کو پکارا ارے تو ہر ایک کو پکارنے
नबी को पुकारा उसका नाम लेकर पुकार लिया। बिना कृष्ण जिस नबी को पुकारा, या आदम उसको मिलता हो जाए चुके जमीन, या नूह को कुले चलाने मिलना बड़े काटे न ले, या इब्राहिम को सब जब करेगा, या मूसा अम्मी न रख दुख, या दाऊद ना जहर ना का खलीफ वतन से रह, जिस नबी को पुकारा। और जब बिला इतना कर दिया तो इसके खिलाफ मिसाल हो तो दूसरे का काम है पेश करना। मैं कहां तक आते जिस नबी को पुकारा बिला इतना नाम लेकर पुकारा, और हमारे रसूल को बिना इतना कभी नाम लेकर नहीं पुकारा। कभी अवसाद को सरनामा खिताब बनाया, यासीन ए सईद सरदार, ताहा ए तजीब ताहिर, कभी बतकाजाए महबूबी जिस वक्त जो अदा हुई उसको मरकज खिताब बना लिया, या जो है मुजम्मिल एक आधे रोजे हुए, या जो है मुदस्सर है कमले में लिपते हुए, मालूम होता है रात इतनी महबूब है कि मुहिल की निगाह उसके लिबास पर भी पड़ रही है। और अब फिर एक हफ्ते के लिए मुसलमानों के लिए बहुत दवा है, एक मरकज तवज्जो नुक्ता मैं पेश कर रहा हूं। मैं कहता हूं कि लिबास का ताल्लुक रूह के साथ नहीं जिस्म के साथ होता है, और वो भी आलमी होता है। थोड़े दिन में ऐसी बात पहनता है क्या उतार देता है, और खुशूसन ऊपर का लिबास जैसे हवा जैसे चादर, ये तो बिल्कुल वक्ती होता है। तो जो जात इतनी महबूब हो कि उसके जिस्म से बिल्कुल वक्ती ताल्लुक की बिना पर खालिक के लिए वो लिबास मरकज नजर बन जाए, तो कब्र मुतहर का जिस्म देता मरकज रहमत के बारे न बने। वो लिबास से अपने मरकज नजर होने का सबूत दे दे तो हम उनकी कब्र का अगर एहतराम और इज्जत करें तो ये शिर्क क्यों हो जाएगा। तो ये देख लीजिए कि ये कब्र की इज्जत है या साहिब कब्र की इज्जत है। जैसे सालिक को लिबास कहां पसंद है, लिबास में क्या पसंद है, जिसके जिसम पर है। चलो आगे जी मिलंदा फिर बनंद आवाज से चलो ये रहता उसका न पुकारे तो जय उसे हमारे रस दूसरे को पुकारते उसका हमारे रसूल को न पुकार। और उसके बाद वो हरकत जो थी उनकी थी, अब मैं ही अल्फाज कह सकता हूँ, क्या कहूँ बहुत हल्के अल्फाज कहूँ तुम लोगों ने, तो वो जो हरकत थी दीवार के पीछे थे तो खाली रसूल से माता जैसे तसल्ली देते हुए मदर कान हो तो वो भी सुने। इन नवीन अयोना दून का मिल रहा है हजूरा दूरा दूरा जी नाम से सूरा हजूरा जो इनकी आयत की बिना पर इन नवीन अयोना दून अक्सर हम लाया तो दून ये खालिक का एक नजारे तहजीब या कुरान की रवादारी है कि वो सब बात कहता है तो भी उसको नरम बनाते, नागवारी को इम्कानी हद तक घसाते। इरशाद अरे रसूल आप ये लोग जो
पिंजरों के पीछे से दीवारों की तरफ से आपको पुकारा करते हैं, ये लिहाजा कर आकर नहीं रखते हैं। हालांकि कभी अब नहीं रखते, मगर सबको कहा जाए तो हरेक को ज्यादा नागवार होगा, और जब कहा जाए कि अक्सर इनमें से अपनी हस्ते तो हरे संजय मैं शायद उत्तम नहीं, लेकिन अगर नागवारी भर जाएगी तो आप इसलिए बैठे फिर तो पड़ेगा। यहाँ पर वो अपने का ऐलान किए, मगर अगले विवाद में मैंने कहा था कि कुरान से मैं इसका सबूत के आपको अजीब लगे बच्चा मेरे में इनकी बच्चे जनाब शौक उस खाने का इतना है कि मसलन एक घंटे बाद का वक्त दिया गया है, अब एक घंटे पहले से आ गए, और आए भी तो इसकी जरूरत नहीं तो दरवाजे पर इजाजत मांगने के आगे हम जिन्हें मिलाए हैं, अब जिसको भी आ जाए, लिहाजा आ रहे हैं, और अब जाहिर है कि अभी देर है वक्त में, तो खाना पक रहा है, ये सब मैं कहां हिम्मत रखता हूं कि ये उनके किरदार के मुताबिक मोड़ना चाहिए। अब मैं क्या करूं, वो कुरान पूरी मुरक्का कसी कर रहा है। इस जमाने में जबकि अखलाक में दुनिया बहुत गुजर गई है, फिर भी इस वक्त के आदमियों को हैरत होगी कि उतने ऊंचे लोग रहते हैं। अब जाहिर है खाना पक रहा है, तो अब बातें हो रही हैं, फिर नजर चली गई उधर जहां पक रहा है तुम, अब क्या हो रहा है, कितनी देर है, और उसके बाद अब जाहिर है खाना जब करीब तैयारी से होता है तो बर्तन आना शुरू होते हैं, फिर निकाले जाने लगता है। अब यहाँ दस्तरखान जहाँ बिछेगा उस पर नजर नहीं है, जिधर बर्तन है उन्हीं पर नजर है। अब पहले तो ये मालूम हो जाए कि क्या क्या है, और फिर ये क्या चीज अभी निकली है और क्या चीज अभी बाकी है, इसका बजे हो रहा है मुश्किल से, और वो ये अखलाक जो मुस्तकी में अमल है, इसकी मुदा है सारे अदा के देख रही है। मगर अब हर कदम उसके मेरा अखलाक का खिलाफ देख रहा है और बर्दाश्त कर रहा है, यहाँ का वक्त बुलाया है हमने खाने बदावत भी, तो अब बोला ये जुर्माना है उसका, और उसके बाद खाना हो भी गया आज भी आपस में रहते हुए अब शक लगा रहे हैं, जी बातें कर रहे हैं, अब वो रसूल जाए दीन दुनिया से मुहम्मद सामने हैं, अब वो इनके बेकार के गर्मी महफिल में गिरफ्तार है,
और इन्हें जो आपस में ये बातें हो रही हैं उनको सुन रहा है बर्दाश्त कर रहा है। ये न जाने कितने अर्से तक बात हुई है रसूल खामोश हैं कि खुद ही उनमें कोई समझदार है और लोग कहे नगर जना भर करे खामोशी क्योंकि सभी एक ही मेयार के हैं। अरे जो मिलाए गए हैं उनका भी करे चलो सब एक ही मेयार के तो किसको होश आए और कहीं दूसरे को होशियार करे पुख्ता पुख्ता कह समझ दे जाए सोचने को सोया हुआ कहाँ जला सकता है। तो सब वहां से नहीं देश में क्या हमारे हमें भी क्या कमी है। अब खालिक को मंजूरे अजाब की आयत है बगैर तबसेरा अखबारों की जबान में कह रहा हूं बिना तबसेरा वो लिखते हैं तो कुरान की आयत का तर्जुमा है कि ला तक बोलो बुलूतन न भी है इन लोजना लखनऊ देखो रसूल के घर में इजाजत के बगैर नहीं आया करो। होता था जब तो रोका रसूल के घर में बगैर इजाजत के नहीं आया करो। गैर नावरी नहीं ना वो आया भी करो तो घर करने पर नजर न रखा करो। भला तुम उजाद हुई तुम सब खुली यानी हम अपने मेयार सत्य के बीच को समझते हैं तो कोई कहने की बात ही नहीं। मगर है जरूरत कहने की जो कहा जा रहा है उजाद हुई तुम सब खुली जब बुलाए जाओ तो दाखिल हुआ करो। बैला तारीम तुम कसू और जब खाना खा लिया करो तो फिर इधर उधर हो जाया करो मुंतशिर हो जाया करो। ये कुछ लोग बहुत इज्तिमा क्यों मुंतशिर बला मुस्तादिकी में हले हले हली और दिलचस्प बातों में लग के फिर नहीं बैठे न रहा करो। अब जो मेरा शाहिद है वो ये इन नजाल को ताना जो भी नबीला जो तुम्हारा अमल हमारे रसूल के लिए बायत अजियत रहा है ताना इस वक्त का जिक्र नहीं माजी नबी बराबर इन नजाल को ताना जो भी नबीला ये तुम्हारा अमल हमारे रसूल के लिए बाय के लिए रहा किया है तो इस तकलीफ को मिले कि इन्हें तुमसे करते हुए शर्म आती है। क्या तुमसे क्या कहूँ तो बर्तन में दे दो तुमसे क्या कहें तो खा चुके कुछ मिला अब यहाँ से चले जाओ वल्ला कहना कहना लेकिन ये हमारे रसूल तुमसे कहते हुए हिजाब ही नहीं आता है वल्ला के अल्लाह अलाने लगा लेकिन अल्लाह को हक बात करने में कोई हया दामनगीर नहीं है। और अब इतना ही नहीं बल्कि ये होता था कि आए हैं और अल्लाह के रसूल से कोई चीज तलब करना है कुछ कोई मानना है तो एकदम से आ गए सामने तो कहा जा रहा है कि इलाका से नहीं घूमना मतान। अब ये आजकल के तरफ की याफ्ता जमाने के चपाते के खिलाफ है। अब क्या किया जाए तो खुदा उतना तरफ में पसंद नहीं है तो वो कह रहा है कि जमीन से कोई चीज तलब किया करो अल्लाह के रसूल से सुनना जमा जमा जमी जमी है जमा मुअन्नस की तो जब खवातीन से अल्लाह के रसूल से कोई चीज तुम तलब किया करो फसलू हमने मिन बढ़ाया भिजा
तो उसे तुम पर्दे से पुरुषों से तलब किया करो। ज़ालिकुम अत्हरु लिक़ुलूबिकुम व क़ुलूबिहिन्ना, ये उसी में फलसफा हिजाब में बताया जाए। उसको पर्दे के पीछे से तलब किया करो, ये तुम्हारे दिलों के पास रखने का भी ज्यादा जरिया है, उनके दिलों के पास रखने का भी। हालांकि इन्हें एक जुमला कह दूं कि दूसरे मकान के ऊपर उन्हीं को मां करार दिया जा चुका है। इसके बाद अगर पर्दे की पाबंदी हस्ती तब भी मिसाल न बनती, मगर पर्दे की अहमियत वो है कि मां करार देने के बावजूद पर्दे का हुक्म बरकरार रहा। सलाह दीजिए बनने थी। अब उसके लिए उस पुरानी शायद के तौर पर और कौन शायद हो सकता है। ये मुस्तकिल रूप मेयार अखलाक को यहाँ से लिए, अब उसके बाद उनकी सख्त कलानियां गोदियां की, उसके बाद महीने बड़े खास मौकों के ऊपर सिहाय गुप्ता का दिन है भी कल अल्फाज में चीन जबी के साथ शिकंदर के ईसानी के साथ रसूल से आके पूछना, क्या आप अल्लाह के रसूल नहीं हैं? क्या हम मोमिन नहीं हैं? फिर जो जिल्लत को लोग याद करें, ये सब पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमसे कोई इस तरह बात करे और कोई हमसे दावा अकीदत मंदी रखने वाला, तो हमें कितनी अकीदत होगी। अब खुद अपने को पैमाना बनाकर देखिए कि रसूल को अकीदत होती थी इन बातों से या अकीदत न होती। फिर किरदार से क्या कर रहे हैं? अब वही आलम वाला की मखलूक उसके बारे में मैं इस तरह की कोई बात कहूँ तो काबिल यकीन हूँ, मगर हम कुरान कह रहा इसी मुअज्जज़ जमात के एक साहब वो अपने किसी हमसाये की जिला चोरी फरमाते हैं, अब वो एक बोरे में लाके उसको रख दिया जितने के आटा था, और बाद में ख्याल हुआ कि गिरफ्त न हो जाए तो अब उसको ले जाकर उस आटे की बोरी को जिसने वो दे रखी एक यहूदी के घर में रख दिया ताकि हिराते आमतौर से लोगों को इन मालूम है इसलिए साथ जो हिरा होगा कि जनाब वो यहूदी के घर में उसको लिख दिया। अब ज्यादा दूर की के हवाले से हूँ शाह वलीउल्लाह दहलवी साहब ने पारसी तर्जुमा कुरान किया है, उनके शाहजादे शाह रफीउद्दीन ने
सबसे पहला उर्दू का जुनून किया है उनके दूसरे साहबजादे शाह अब्दुल कादिर ने सबसे पहले तफसीरी नोट लिखे हैं जिसका नाम मुजहुल कुरान है और ये तारीखी नाम है यानी उसी सन्नी वो किताब वो तर्जुमा वो तफसीर उर्दू की जो है लिखी गई है। अब इस तरह से वो शायद हुए है मुझे हिंदुस्तान का हाल मालूम है यहाँ भी उसी तरह से कि कुरान उसके बैन सुतूर में शाह अलीला का प्रकार की तर्जुमा उसके नीचे कतर में शाह रसमुद्दीन साहब का उर्दू तर्जुमा और उसके खासियत के ऊपर शाह अब्दुल कादिर साहब के मुजहल कुरान के शायर हुई है हिंदुस्तान में भी यहाँ भी हुई अभी जरूर तो इसलिए जिसका दिल चाहे देख ले पूरा वाकया उसमें भी उनके नोट में भी देख दे कि वो ले जाकर रख दी एक यहूदी की है हम वो किताब थे ये बोरा देता है उसमें सुराख था तो वो आटा गिरता हुआ गिरता हुआ गया और क्योंकि यहूदी के घर में उसे रखा था तो वहां पर जाके वो खत्म हुआ। अब उस सहाबी ने यहां ये लफ्ज कह दूंगा ताकि तब तक की जलालत पर कोई असर नहीं पड़ता वरना उस वक्त का जो मुसलमान है वो इतने पड़ते हाँ तो उस सहाबी ने जिसके यहां बिचारे थे जिसकी जरा चोरी गई थी रसूल की अदालत में मुकदमा दायर किया। अब उस वक्त में ये दौर किसी को सी आई टी थी मगर ये लिहाज ने उसके लिए तहकीक के लिए लोगों को भेजा तो जो लोग गए तहकीक के हाल के लिए उनको वो आके का पद पहले उन साहब के घर तक नजर आया और फिर वहां से वो चला तो उस यहूदी के घर तक वो पहुंचा ये उन्होंने आके रिपोर्ट दी कि वो तक और ये दिन खबर मिल गई थी कि वो आटे की डोरी में रख दिया गया था तो उन्होंने कहा कि वो आटे का कद जो है वो फुला यहूदी के घर तक है। अब ये अभी तक तो एक साथ थे जो साहेब अमल थे अब उन्होंने आपको नजरों के शूरा में रख कर की और अपने भाई बहन अजीज आरिज वो सब उसी मस्जिद जमात के थे उस वक्त तक कोई आदमी नहीं है जो सब पैसे खा रहे थे तो वो जनाब उन सब ने रात को मिसकाउट की अब जो रात को इस तरह की मंसूबा बने उसको हमारी उर्दू में ही लफ्ज कहते हैं मिसकाउट को क्या किए थे तो ये मिसकाउट की कि हम सब रसूलुल्लाह के सामने जाके गवाही दें कि वो यहूदी चोर है तो यकीनन हम लोगों की गवाहियों पर कि रसूल उस गवाह यहूदी को पकड़ेंगे और उसे चोरी की सजा मिल जाएगी हमारा भाई रसूल रहेगा। चुना तो हुआ यही सुबह को मुकदमा पेश हुआ तो वो एक गवाही और दो गवाही और तीन गवाहियां और सब एक जमात की जिसके लिए आज तक नजर मिला है तो सब आदिल हैं
سب نے گواہی دے دی. ظاہری قرائن ان کے تائید میں اس طرح کے وقت آخر میں اسی جو خفیہ خبر رساں جماعت بھیجی گئی تھی اس میں یہی جواہی دی ہے کہ وہ خط یہودی کے گھر پر ہے, اسی یہودی کے نکالی ہے مجرم ہونے کی سب گواہیاں ہیں. تو ڈر منائے آئینے شریعت بحیثیت قابل رسول کا فرض ہوتا ہے اب کہ اسی یہودی کو سزا دے. اور یہ جماعت جو ہے یہ گویا اس نے بڑا عمل خیر کیا تھا اپنی اس مسکاٹ سے کہ آئی گئی غیر مسلم کے ساتھ چلی جائے. جو اصطلاح قرآنی میں محبوب الرحیم ہے بالمی نے موجودہ غزل لے لائی وہ پھنس جائے اور امت مرحومہ کی کوئی فرض وہ ملوث نہ ہو کتنا بڑا کاریہ خیر ہے. لیکن خالق کی نگاہ میں یہ مقصد کہ ایک غیر مسلم بے گناہ نہ پھنسے یعنی دامن اخلاق پیغمبر پر بے انصافی کا دھبا غیر جماعت کے نزدیک لانے پائے. یہ مقصد اتنا اہم تھا کہ اس یہودی کی صفائی کے لیے فیصلہ بھیجا گیا اور خالق نے اپنے اس لائن خاص سے اطلاع دی کہ یہ جتنے مسلمان ہیں سب جھوٹے ہیں. اور وہ غیر مسلم جو ہے وہ بے گناہ ہے. خالق نے کہا ہم آپ کو بتلاتے ہیں کہ یہ جتنے ہیں انہوں نے رات کو یہ سازش کی ہے. یہ جتنی گواہیاں شباب گرمی ہیں سب سازش ہیں. یہ جناب ایک دو آیتیں نہیں ہیں, پانچویں پارے میں سورہ نساء کا پورا رکوع ہے. تقریباً دو صفحے میں اسی سلسلے سے متعلقہ آیات ہیں جس میں دوسروں کی تنبیہ کے لیے ایک حد تک خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کبھی تلخ انداز اختیار کیا گیا ہے. یہ سب اس غیر مسلم کی خاطر ہے. میں نے آج ان آیات کا مرتب کیا ہے اور وہ ابھی اس کے شادی بھی ہے قرآن کے بین الاقوامی تعلیمات. یہ بین الاقوامی بھی ہے تب تک ان کی جو لمبے ہو گئی خیر رکھ کے لیے وہ حقیقت اس کی ہوئی ہے کہ ایک غیر مسلم کی خاطر یہ قرآن کا پورا رکوع نازل ہوا ہے. ابتدا نہ سے ہوتی ہے جس کا دل چاہے قرآن میں اٹھا کر اور اس آیتوں کو پڑھو ان کا ترجمہ پڑھو پھر کافی خود کو تفسیر دی پہلے ایسے ارشاد ہو رہا ہے انگرنا ارے کر کتاب لے چاہتے نا بین نیا کے بلحق سے بلا تکن لائن حسین یہاں سے خود رسول کو مخاطب کرتے ہم نے آپ کا یہ قرآن اس لیے اتارا ہے
ताकि आप लोगों के दरमियान हक के साथ फैसला करें और आप खयानत करने वाले हैं। अब मैं क्या करूं, उसका बहुत नरम तर्जमा करने जो बेईमानों को होगा, ला तकुन लिल्खाइनीन खसीमा, ये आप बेईमानों के कर्जदार न बनिए। वस्तुअ इल्ला अन अल्लाह काना रसूल रहीमा, और ये जो आईन जाहिर चला वो हकीकत में आईन की पाबंदी थी कि ये आईन जाहिर के लिए जो आप जरा झुकाओ, आपका इसी जमात की तरफ महसूस हो रहा है तो नहीं ही अब हम कहते हैं कि अल्लाह से इसके लिए एक मुहरत तलब कीजिए। अल्लाह बचने वाला है क्योंकि उसी के आईन के एहतराम पर आप अमल कर रहे थे। बला सुजाद लानी लगी मैं नहीं चुका हूँ, देखिए उनकी तरफ से कोई बहस न कीजिए जो अपने ऊपर रेम की रही है। अल्लाह मनकाना खबान नसीमा, अल्लाह नहीं बोल सकता उसको जो खयानत करने वाला हो, गुनाहगार हो। ये सफून अन्ना से बड़ा यून अल्लाह तू नमाला ये हुआ मेरे कौल बकान अल्लाह मिलूँ मोहन का लोग आदमियों से छुट लेंगे, अल्लाह से कहां छुटेंगे। वो तो इनके हाल से रातों में जब करिए रातों को, अब इन्होंने मिसकॉट कहा था वो मेरा नाम सबसे लग मालूम होगी। अब खालिक वही कह रहा है कि जो मैं जीतू ना, जबकि ये रातों को ऐसे मंसूबे बना रहे थे जिनको अल्लाह नहीं पसंद करता है। बताने अल्लाह मैंने मालूम ना वो रुका, और अल्लाह जो कुछ उनके अमाल हैं उसको भेजे हुए, और अब जो मुसलमान उनकी तरह से बहस कर रहे थे उनको मुखातब कि अल्लाह जहां या जब से मालूम फिर हया की दुनिया समय इंडिया बन रहा है उन्होंने कयामत हम नहीं यकून आ रहे हूँ कसीला। अरे ये तुम दुनिया में इनकी तरफ से बहस कर लो, खून निकालत कर लो, मगर ये इनकी तरफ से रोज कयामत का निकालत करेगा। और कौन इनकी तरफ से उसके यहां इनको गुनाह से फिर तादाद से छोड़ लेगा। ये सिलसिला है आयात से, और उसके बाद पैगंबर से कहा आज के लिए बड़े खतरनाक लोग हैं, वल्लाह अलैका रहमत हूं लहम नत पाए तो तुम लोगों हमारे वल्लू ने अल्लाह अनभुत हूँ ममान बोलू ने ममारे वल्लू ने अल्लाह अनभुत हम हमारे बोलू ने तो मिनसे। देखिए ये तो एक गर्व हंका था इनमें से, अगर अल्लाह का फजलो करम आपके शामिल हाल न हो, वो अपने लुत्फ खास से आपको इल्जाम न हक कोशिश से बचाना न बचाए, तो इन लोगों की भी ये कोशिश है कि मैं माजल्ला आपको गुमराह कर दूं। इतने सभी तरीन सावधानियां कुरान के हैं। अब मैं क्या करूं, वाकई इतना सुविधानी था तो इतना बात कर दिया तो मैं क्या करूं। और अब भी सब आए थे मालूम को ही जिसका दिल चाहे वो पूरा रुकू जा तो पहले उसका तर्जुमा करिए, पता दे दिया मैंने कि पंचाशवा पारा है और सूरह नूसा है, उसमें जिसका मिल चाहे इस बात को तो पूरा कुरान में देख ले, कुरान के तर्जुमे में पढ़ ले। तो जनाब वाला ये कुरान मजीद को बस एक जुमला कहकर आगे बढ़ूंगा कि अगर खालिक को हमसे ये मंजूर होता तो उनके अकाल पर कभी नुकसानी न करना, जबान बंद रखना, तो वह कुरान की ओसी अब अभी किताब में कयामत तक के लिए उनके किरदार के लिए नमूने पेश कर। चलो आगे बोलेगा।
کافر بن اللہ واسطے پڑھ رہا ہے. وہی ظاہر اسلام کی وجہ سے اب نفسیاتی طور پر آپ دیکھ لیجیے. ابو سفیان سے آپ اسلام لاتے ہیں, تو رسول اللہ کے اسی وقت جنگ احد نہیں سامنے آ گئی. جو ہی ابو سفیان کی سگریٹ جو تھی منی حمزہ کا تڑپتا ہوا لا تھا, پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں کے سامنے نہیں آ گئے. مگر وہی آئین کا احترام, آپ مسلمان ہو رہا ہے تو کیا کیجیے. اور ابو سفیان تو خیر وہ ان کی شریف حیات جنہوں نے برائے راست جناب حمزہ کے جگر کو تمام اعضا پتہ کرائے, جگر کو منہ میں رکھا اور آگ پر بھونا اور کھانے کی کوشش کی, وہی ہندہ جن کے نام کا جز ہو گیا جگر کھا رہا, اور وہ بھی اب خدے بھی ہے تو ایسا تھے مکہ کے بعد, اب وہ بھی مسلمان ہو رہی ہیں. اور پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بھی اسلام کو قبول کر رہے ہیں, اور اب آپ کے سامنے تو پورا مستقبل ہے کیا اللہ سے دیے ہوئے علم سے رسول کے سامنے پورا مستقبل نہیں تھا. اس کے معنی ہے کہ ظاہر و اسلام کے احترام کی خاطر کربلا کو قبول کیا جا رہا ہے. اور سیاسی طور پر ہمیں سمجھ سکتا کہ کیا ایک دم سے فتح مکہ ہوئی تو سب کے دل بدل گئے, سب کے دماغ بدل گئے, طاقت سے قوت سے یا اپنی بے بسی سے انسان کا سل جھک سکتا ہے, دل تھوڑی بدل سکتا ہے. چنانچہ پھر جب حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کے مقابلے میں اسی جماعت نے مارکہ ہرائی تھی, تو علی کا یہ تاریخی جملہ ہے نزول بلاغہ کے صفحات پر کہ ما اسلم ولیکن استسلم فلما وجدوا اعوانا علی الکفر والغرور. ارے یہ اسلام کبھی بھی نہیں لائے تھے, انہوں نے تو اسلام کے سامنے ہتھیار ڈالے تھے. لہذا جب ان کو مددگار مل گئے تو انہوں نے اپنے کفر کو بے نقاب کر دیا. اب کوئی کہ ہو حضرت علی کرے کفر کو بے نقاب کر دیا. میں کہتا ہوں کہ اب آپ رسول کی حدیث کو کیا کیجیے گا جو صحیح بخاری میں بھی ہے کہ یا علی ہر بکا ہر بھی وسلم کا سلم, اے علی تم سے جنگ مجھ سے جنگ ہے اور تم سے عدم جنگ یہ مجھ سے عدم جنگ ہے. اسے رضویہ کالونی کی پہلی مجلس میں عرض کر چکا ہوں کہ رسول یہ فرمانا ہے اب مسلمانوں کا رسول سے جنگ کرنے والوں کے بارے میں کیا خیال ہے. اور ایسے ہی حدیثیں کتنی ارشاد فرمائیں. ایک جگہ مانون میں عباسی نے حضرت امام رضا علیہ السلام سے پوچھا
कि एक अभी से आपके जो जिम्मेवार की समझ नहीं है नवनिर्मा क्या कहा कहा जाता है उसका या अली तुम खाते मिल जन्नत के अन्नारे देश और दोजख को तकसीम करने वाले। अरे देश और दोजख अल्लाह के कब्जे में है तकसीम करना ये उनसे कहा गया आप तकसीम करना तुम तकसीम करने वाले ये क्या ये समझ नहीं। आप मैं दूसरी हदीस आपने सुनी है उसके बारे में क्या कहा उनका वो क्या हदीस आप ना या अली हब्बू का ईमान वह बुंदू का कुफरान नहीं था अली तुम्हारी मोहब्बत ईमान है और तुम्हारा बोल कुफर निफाक है मामून नशीन ने कहा इसमें तो कोई शक नहीं ये तो बिल्कुल तस्लीम शुदा हमी है। आप ने सुना कि जन्नत ना तकसीम तो हो गए तो अब जिसे कहा गया कि तुमसे जन उससे जन है उसके मुकाबले में जब जन के लिए कोई आ गया तो वही बात है कि जब आवान मददगार मिल गए तो फिर क्या तो फिर को मुआया कर दिया और अब वही सिलसिला है वही जमात है। अब उन्हीं से हाथों फसन मुश्तबा अब उन्हीं के हाथों हुसैन करबला और शाह अब्दुल अजीज देहलवी को देखिए क्या कह रहे हैं वो हदीस रसूल की जो सिहा में भी है तो तुम्हारी मोहब्बत ईमान या तुमसे जन मुझसे जन और अब इनके बारे में वो पूरी किताब जनाब शाह अब्दुल अजीज देहलवी मुसन्निफ तोहफे इस्माइल शरिया उनकी किताब है तो वो सुबह से आ जाते हैं तो पूरी किताब है उसका खुलासा नतीजा बाहर आ रही है कि वो कहते हैं कि रसूल बराह रास्त से शहीद नहीं हुए मगर दोनों नवासों के जरिए से पेश खुदा शहादत उनके औकाफ में दाखिल हो गई यानी ये दोनों नवासे बमंजिला उनके थे अब मैं खुद इसे जरा तफसील के साथ अर्ज किया करता हूँ इस वक्त एक जुमला मैंने कहा कि ये नतीजा है उसका तो इनकी शहादत उनकी शहादत है। तो अब मैं पूरे मजमे से मुखातब होकर कहता हूँ अगर जनाब शाह साहब होते तो कितना ही अदब और इहतराम के साथ होता खुद उनसे ये मैं नतीजे की तरफ तवज्जो दिलाता खुद उनके पूरी किताब से नतीजे की तरफ तो इसके मानी ये है ना हसन की भी शहादत रसूल की शहादत और हुसैन की भी शहादत रसूल की शहादत। तो अब ये नतीजा मैं पूछूंगा तो फिर हसन का कातिल किसका कातिल और हुसैन का कातिल किसका कातिल। लाजमी मन से भी नतीजा ये है कि जो हसन का कातिल है वो भी रसूल का कातिल है और जो हुसैन का कातिल है वो भी रसूलुल्लाह का कातिल। और अब इसी से एक सवाल का जवाब होता है जो हमसे किया जाता है वो सवाल हमसे ये किया जाता है कि क्या बात है कि वफात रसूल में इतना तुम आजादारी नहीं करते शहादत हुसैन में जितने नहीं मानते तुम आजादारी करते हो इसमें क्या बात है। तो मैं कहता हूँ ये सवाल उस वक्त है उस वक्त तक है जब तक कहिए वफात रसूल और शहादत हुसैन और मैं कहता हूँ कि शाह अब्दुल अजीज देहलवी के इरशाद के मुताबिक साल में दो तारीखें हैं एक वफात रसूल और एक शहादत रसूल वो वफात भी उन्हीं की है ये शहादत भी उन्हीं की है।
अब आप बताइए कि हम वफात की यादगार कायम करेंगे शहादत की यादगार। और फिर हमसे क्या पूछना है कि वफात रसूल पर क्यों इतना गम नहीं करते और शहादत हुसैन पर क्यों इतना गम करते हो? हुजूर इसे आसमान से पूछिए कि वफात रसूल पर क्यों खून की बारिश नहीं हुई और हुसैन की शहादत पर क्यों खून की बारिश हुई? और बस अभी दो तारीखें आई नहीं जिनमें से हर तारीख में खास हालात सुना करती हूँ। अभी तो इब्तदाई तारीखों में अयाम आजादी जिसमें कोई हाल मखसूस नहीं है, तो आज भी किसी को भी अब करता हूँ कि मैं कहता हूँ कि वफात रसूल में सैयदा आलम जो रही थी, वफात रसूल में हसनैन गिरिया कर रहे थे, हजरत अली अली तालिब गिरिया थे। हाँ सहाबा भी गिरिया कर रहे थे, सब कुछ सियासतदान नहीं थे, बहुत से सहाबा गिरिया कर रहे थे जिन जिनको गिरिए की फुर्सत थी। सभी गिरिया कर रहे थे, उस वक्त तक गिरिए को विगत करने वाला कोई नहीं था। शाह अब्दुल हक देलवी की किताब मजारिदीन हुआ मुझे थे कोहरान था मदीने में, तो सब गिरिया कर रहे थे मगर हुसैन के रंग में तो खुद रसूल गिरिया कर रहे थे। और वो तो कब से गिरिया कर रहे हैं? जिस वक्त से तो बच्चा दुनिया में आया और रसूल की गोद में ला कर दिया गया, उसी वक्त आंखों से आंसू जारी हो गए। और हाजिर वक्त अशकात में से किसी ने पूछा कि या रसूलल्लाह को खुश होने का हंगाम है, इस वक्त दुनिया क्यों फरमा रहे? आज मैं तुम्हें मालूम नहीं इसका क्या मसायब करूंगा, कुछ चल के है मसाहब रोशन नहीं किया। और मैं इस मंदिर पर भी मेहनत करता हूँ कि ये हमसे बाद में पूछा जाए कि जिंदा को क्यों रोते हो, इस वक्त तो रसूल से पूछ लिया जाए यहाँ से जिंदा को क्यों रो रहे हैं। इस वक्त जो जिंदगी है वो आलम माना की है और उस वक्त हुसैन तो साथ लेती ही जिंदगी के साथ हस्ती बोलती जिंदगी के साथ रसूल की गोद में थे। ऐसे जो रसूल गिरिया फरमाने अब तो समझ में आया कि गिरिया मरने का नहीं होता मसाइब का होता है। अगर रसूल को उस जिंदगी में रोने का हक था तो हमें इस जिंदगी में रोने का हक है, तो उस वक्त से रोना शुरू किया और वो गिरिया जारी रहा वक्तन पर वक्तन। तरह तरह से उसके वाकयात हैं, अब उन सबको नियत करूंगा, लेकिन आखिर में मुझे उस वक्त तक का हाल मालूम हुआ कि जब हुसैन रवाना हो रहे हैं तो रसूलुल्लाह ने कब्र से निकल कर हुसैन से गुफ्तगू की। इसके बाद मैं तो महसूस ये करता हूँ कि फिर रसूलुल्लाह हुसैन के साथ साथ रवाना हो। अब दरमियान में तो मुझे उसे पता नहीं चला, जाहिर है कौन देखता रसूलुल्लाह कि किस तरह साथ साथ हैं, मगर बस अरबाब रजा अब 10 मुहर्रम है और असर का हंगाम है। आपके लिए चंद जुमले दफ्तर मुसीबत है क्योंकि वाकयात आपके सामने। मैं कहता हूं कि जहां
कोई ऐसा न हो कि सोने के दरवाजे पर आके जैनब को बताए कि हुसैन पर क्या गुजरी। वो कौन था जो मदीने के बसूल निदान को बताता कि हुसैन पर क्या गुजरी। करबला ने यह फर्ज अपने भावसा ने अंजाम दिया। वो हुसैन का ढोरा जिसकी यादगार हम अब भी कायम करते हैं और ये हमारे इंसानी हक का सबसे नाती है कि हमने उन्हीं इंसानों को याद नहीं रखा जिन्होंने करबला में कुर्बानियां पेश की बल्कि उन हैवानात की वो कदर की जिन्होंने करबला में हुसैन के साथ वफादारी के साथ आखिर दम तक फर्ज अंजाम दिया। तो करबला में ये जुल्मिना ने फर्ज अंजाम दिया और मदीने वालों को क्यों का खबर होती और अब तवज्जो दिलाऊं कि मदीने में है कौन कौन। एक तो चाहने वाली नानी जनाब उम्मे सलमा जिन्हें रसूलुल्लाह ने वो खास सिफारिश की थी कि जब ये खून हो जाए तो समझना कि मेरा फर्जंद सही हुआ। एक तो ये नानी और एक बताऊं वो खातून मुअज्जमा जिसने चार शेर अपने हुसैन के साथ कर दिए। अरे एक को भी तो बचा के नहीं रखा आपने। वो कौन जनाब उम्मुल बनी वालिदा हजरत अबुल फजल अब्बास और बाज रिवायतें बताती हैं कि एक बीमार बेटी उसे भी मदीने में छोड़ गए थे। अब वो रिवायत कुछ दर्जे की हो उस पर इस बार गंती करना है मगर ये तो मैं कहता हूँ कि दुरायतन मेरी समझ में यह आता है कि ये बीमार बेटी छोड़ी थी वरना उम्मुल बनीन को छोड़ने जाते। अरे अब्बा जब हुसैन का साथ नहीं छोड़ रहे हैं तो उम्मुल बनीन जैनब का साथ छोड़ दें। तो जब मैं कहता हूँ कि मौलाही का कोई काम था जो उनके सिपुर फरमाया वही जनाब उम्मे सलमा उसकी जिम्मेदार थी वही जनाब उम्मुल बनीन उसकी जिम्मेदार थी वो बेटी की जिम्मेदारी ही हो सकता तो ये विरायती करीना है कि ये विरायत सही है दुरुस्त है। अब जनाब हुसैन ने सफर किया जिनके मुसाफिर सफर में जाते हैं उनमें से हरेक की नफसियाती एक वारदात होती है कि मुसाफिर पर कोई मुसीबत आए तो जैसे घर वालों का दम उलझने लगता है। ये दिन को दिन से राह होती है उसका जैसे फितरी तकाजा है बाद में जब हालात मालूम होते हैं कहते हैं तो हमें थी परेशानी हम समझते थे तो कुछ न कुछ है ये होता है जैसे नफसियाती होते थे। तो अब कौन बताए घर वालों को कि मदीने के मुसाफिर अब कहाँ अब उन पर क्या गुजर रही है। एक ऐसी खबर सुन ली कि मक्के में फिर सुन लिया कि मक्के से रवाना हो गए लेकिन अब कौन राजी बताए मगर वही वो दिल से दिल से रहा। मैं नहीं समझ सकता कि जब से चांद मुहर्रम का नमीदार हुआ तब से घर वालों की तबीयत में ज्यादा उलझन ज्यादा परेशानी पैदा हुई या नहीं हुई।
مگر جناب محمد صلی اللہ کے پاس ایک چیز ذریعے سے قریب ہے. جب پریشانی ہوتی ہے تو جا کے خواب سے دیکھتی ہوں. خاص اصلی حالت پر نظر آتی ہے تو بڑے اعتماد کے ساتھ جا کے جناب فاطمہ صغرا کو تسلی دیتی ہوں. ارے پریشان کیوں ہو تمہارے جب میں روزگار کسی نے خاص میں بتا وہ اصلی حالت میں ہے. اس لیے یقیناً تمہارے باپ خیریت سے فاطمہ صغرا کو مجھے تسلی ہو جاتی ہے. لیکن اب وہ جو میں نے ذہنی حیثیت سے قرینہ کہا تھا اب کچھ شاہد اس کا مجھے بربنائے واقعہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ یکم محرم سے کچھ ضرور پریشانی بڑھ گئی تھی. اس لیے کہ اس کے پہلے صورت حال ایسی ہے کہ کبھی کبھی آتے خواب کو دیکھتی ہے لیکن اب یکم محرم کے بعد روز آتے. روز آتے خواب کو دیکھتی ہے. کسی کو دیکھا اپنی اصلی حالت پر ہے تو اسی کو دیکھا اپنی دل سے بن گئے. اب وہی بات کہ راوی سب کچھ صحیح بتاتے ہیں کون ان تمام روزمرہ کے واردات کے قلبی کا ترجمان ہو سکتا. مجھے نہیں معلوم ساتھیوں سے اب پانی کو دیکھتے ہیں آنکھوں میں آنسو آئے ابھی. میرا دل تو یہی کہتا ہے کہ اب آج جب فاطمہ صغرا کے سامنے پانی آئے جب ام البنین کے سامنے آیا تو جیسے آنکھوں میں آنسو آ گئے جیسے ٹھنڈی سانس کلیجے سے نکلی. سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ پانی میں کیا بات ہو گئی ہے. یہ بعد میں پتا چلے گا کہ کیا بات تھی مگر ضرور کچھ نہ کچھ ایسا اثر پیدا ہوا ہے. مگر ابھی تک روز خواب کر لیتی تھی تو تسلی یہ ہو جاتی تھی روشن خیریت سے. لیکن جب دسویں محرم آئی تو آج میں کہتا ہوں خواب کی رنگت تو وہی ہے لیکن خاصیت پھر بدل رہی ہے. یعنی روز اسے دیکھ کے بھارت ہو جا سکتی ہے. آج اسے اصلی حالت کو دیکھتی ہے پھر بھی طبیعت کی پریشانی مل جاتی. اس کا بھی واقعہ کی ثبوت کہ اگر مطمئن ہو جائیں تو ایک دفعہ دیکھ کے خاموش ہو رہے یہ بار بار آ کے کیوں دیکھیں. شروع کو اصلی حالت پر تھی مگر پھر دوپہر کو آئی پھر دیکھا پھر طبیعت نہیں سمجھی. جا کے فاطمہ صغرا کو اسی منطق سے تسلی دینے کی کوشش کرتی ہیں مگر جب خود اپنا ہی دل نہیں سہتا تو ان کے الفاظ سے ان کا دل کیا ٹھہرے. دوپہر تک اصلی حالت پر ہے پھر بھی پریشانی. پھر اس کے بعد دیکھتی ہیں اصلی حالت پر ہے اصل کے بعد پر اصل سے پہلے تک جب دیکھتی ہیں اصلی حالت پر ہے جو نہیں بھیجتا. میں کہتا ہوں مجھے تو واقعات اب معلوم ہو چکے ہیں آپ کو بھی معلوم ہو چکے ہیں کہ دن تو تک ہے آپ یہی سے بتا رہی ہے کہ اسے بھی مل جائے مگر کیا بات بھی مل رہا ہوں. ارے میں کہتا ہوں کہ صغرا کا وہ مہینہ مسافر کیا وہ بھی زندہ ہے. تاریخ رسول کی اصطلاح ہے حسین ہے اس لیے خواب اصلی حالت ہے. اس کے بعد جب تک حسین بھی زندہ ہے مگر حسین پر کیا گزر رہی ہے اسے خواب کیا بتائے.
कौन कौन रकम की सफर लग रही है, कैसा कैसा खून बह रहा है, कैसे दुश्मन का टुकड़ा हो रहा है, उसके खास क्या रहता है। लगभग दिन भर यानी एक मुस्तकिल तको गाँव है, जैसे सात को देखती हैं, फातिमा सूरज के पास जाती हैं, उनका क्या आलम है, उन्हें समझाती हैं, फिर आती हैं, दिन भर के तको गाँव में जैसे आखिर क्यों कमल सबके खासर के साथ पर अपने हुजरे में जो रोजा रसूल से मुतसिल ले गई। आलम खाब में जब सो रही थी तो असर का हंगाम आया, और इधर असर का हंगाम आया और रसूल अल्लाह चल कर रहना नजर आए। क्या है पिता की रियायत है, रसूल अल्लाह के सालम में महासिन शरीफ के सर मुबारक के फिर मुंतशे पढ़ा गंगा सर इस पर खास वाला यह चुरा आपका शीशे मुबारक पर खास खास में दो शीशे जिनमें खून का जोश मारा तुमने सलमा बैठी या रसूल्लाह ने क्या अलग है फरमा के तुम्हें भी खबर मेरा फर्जन हुसैन फसल हो गया। मैं सुबह से इस वक्त करबला नहीं था जो मेरे करोड़ इस पर खाके करबला है। अब दुनिया से क्या करो हम इस खाक को खा देता हमने कहे जो रसूल के सैंपल हो ये हुसैन अंसार हुसैन का खून है। बगैर माता का पूजा हाथिया निवेदन करूंगा। रसूलुल्लाह ने कहा मैं सुबह से उस वक्त करबला नहीं था। इसके माने ये है कि अली अकबर के सीने पर बरसी लगी रसूल के सामने अब्बास के सामने कलम